ब्रजेश भाई कंपाला में અત્યાર આપણે મંદિરે સભામાં જતા થયા છે એમણે મને એક જ્ઞાન સત્રની કથાઓ સાંભળ્યા પછી એક નાનકડી ક્લિપ મોકલી છે શું કહે છે હિન્દી ભાષાએ ભાઈ શું કહે છે જય સુમેરણ મુક્તો મેં આપકા સેવક बृजेश मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी में कंपाला में जॉब करता हूं और okay. जब से मैं कंपाला आया मैंने स्वामीनारायण सत्संग में जाना शुरू किया और अभी रिसेंटली गुरु जी के दर्शन हुए हैं और वो बहुत ही अमेजिंग पल था मेरी लाइफ का और गुरु जी ने दर्शन में अपना डायरी लिखने के लिए बोला और मैंने अभी लिखना शुरू किया और मेरे अंदर बहुत ही ज़्यादा चेंजेज आए उसको लिख के मैंने ये देखा है कि जब मैं कोई भी गुस्सा करता हूँ कोई भी गलती करता हूँ और उसको मैं नोट करता हूँ और अगले पल में जाकर मैं एनालाइज करता हूँ तो वो बहुत ही लाइफ चेंजिंग थिंग है और मैंने ये भी सीखा है कि आपको दूसरों मुझे दूसरों को कैसे गुस्सा आया और मैंने जाके उनको सॉरी बोला और वो बहुत ही रिलैक्स फीलिंग टाइम था वो भी काफ़ी अच्छा फ़ील करते हैं और जब आप जाके उनको सॉरी बोलते हैं तो वो भी बहुत ही अच्छा फ़ील करते हैं तो मेरा ये पर्सनल सजेशन है कि जैसे मैंने स्टार्ट किया है अपना एनालाइज करना निज दर्शन डायरी लिखना कृपया आप भी जाएं और गुरुजी के आदेशानुसार निज दर्शन डायरी लिखें और इसका बहुत ही अमेजिंग इफेक्ट आने वाला है आपकी लाइफ में मैं भी अच्छा फील करता हूँ जब माफी मांगता हूँ तब मैं भी अच्छा फील करता हूँ और सामने वाला भाई अच्छा फील करता है रिलैक्स हो जाते हैं वो अब भाई एम अनुभव थी कह छो हजु हूँ तो एमने ओखता तो मैं तो एमने जुया नहीं अमेला नवा नवा सत्संग में आया है શરૂ કરો અઘરું લાગશે શરૂઆતમાં માફી માંગવી ને આ બધું સોરી કહેવું ને અઘરું લાગશે પરંતુ બહુ રિલેક્સ થઈ જવાશે બહુ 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 જ જ સારું ફીલ થશે જવો તો ખરા તમે એક નહીં સેંકડો અનુભવો અમારી પાસે છે બોલો આવા આવ્યા છે શરૂ કરો આપણું જીવન બદલવું છે લાઈફ ચેન્જિંગ આપણો પીરિયડ ચાલી રહ્યો છે અત્યારે સત્સંગમાં આવ્યા ને જો આપણે આટલું નિર્માની થઈને સોરી ના કહી શકીએ ધિક્કાર કહેવાય આપણે શું આપણા જીવનમાં સત્સંગ ઉતર્યો